नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। बाढ़ की विभीषिका जो है वो एक बार फिर से पूर्वी भारत को निगल रही है। खासकर बिहार और उत्तर प्रदेश के कुछ इलाके उसकी चपेट में हैं। लेकिन ये हर साल होता है और आप कभी जाइएगा सीतामढ़ी से लेके और उन तमाम इलाकों में, मधुबनी, सीतामढ़ी और जो पूरा इलाका है सीमांचल का, कटिहार, अररिया, पूर्णिया, सीतामढ़ी, मधेपुरा, वहाँ कौन लोग विक्टिम हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि दिल्ली में, मुंबई में आप जब जाएंगे तो जो उत्तर बिहार के लोग हैं वो सब वहाँ से जो जनरल कैटेगरी के लोग थे उन्होंने बहुत पहले समझ लिया था, उनके नाते रिश्तेदार थे शहरों में और वो शहर में चले आए और उनकी पढ़ाई लिखाई ज़िंदगी भी ट्रैक पे आ गई। लेकिन वही SC ST OBC माइनॉरिटी के जो लोग हैं वो उन्हीं के खेत को बटाईदार के रूप में जोतते हैं। मालिकाना हक उनके पास है और बटाईदार के रूप में उन खेतों को जोतते हैं और इस वजह से वो कभी अपने गांव से निकल नहीं सके और हर साल बाढ़ की विभीषिका आती है और वो उसी में अपनी ज़िंदगी की तलाश करते रहते हैं। ऐसा कभी नहीं हो पाता है कि वो उसे उबर सके। एक साल उबरते हैं, उनके घर बह जाता है, फिर अगले साल घर बह जाता है, मवेशी, बच्चे, तमाम विपदाएं जो हैं वो आती है और चली जाती है। लेकिन कोई ठोस प्लान आज तक कुछ नहीं हुआ कि जो बाढ़ से जो लोग को जो रिहेबिलिटेट किया जाए या नदियों को जोड़ने की जो योजना थी उसको लिया जाए। सोचिए, बाढ़ की विभीषिका इतनी भयानक होती थी कि जब डॉक्टर अम्बेडकर अंग्रेज़ों के सरकार में मंत्री थे तो उन्होंने एक फुल प्रूफ प्लान दिया था जिसके बाद डैम बनने की भारत में शुरुआत हुई। तो हम लोग जो आधुनिक भारत के निर्माता डॉक्टर अम्बेडकर को कहते हैं कि उन्होंने डैम को लेकर एक प्रोजेक्ट दिया था। उन्होंने किसानों को लेकर एक प्रोजेक्ट दिया था कि किस तरह से ज़मीनों का राष्ट्रीयकरण हो और सारी ज़मीन जो है वो सरकार के कब्जे में हो और बड़े बड़े लैंड एसेट्स की तरह उस पर खेती कराई जाए और डैम की शुरुआत हो। और भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट, ये सब तमाम प्रोजेक्ट जो हैं उन्होंने खाका खींचा, जो कि आज़ादी के बाद पूरा हुआ। लेकिन बिहार में ऐसा नहीं हो पा रहा है। एकदम फर्टाइल लैंड है, उपजाऊ ज़मीन है और हर साल सीमांचल इसी तरह से बाढ़ की चपेट में आता है। मैं बिहार से हूँ, वैशाली ज़िले से हूँ। उन ज़िलों में बाढ़ तो कम आता है, बाढ़ नहीं आता है, लेकिन वहाँ से इसकी बाढ़ की वजह से रिप्लेसमेंट भी नहीं हो पाता है। जो पलायन है लोगों का वो नहीं होता है। लेकिन जो सीमांचल के लोग हैं वो पलायन करने को मजबूर हो जाते हैं। लेकिन पलायन वहाँ जो होता है वो जनरल सवर्ण समाज का पलायन हुआ, वो शहरों में शिफ्ट हुए, उन्होंने अच्छी ज़िंदगी गुजारी, मेहनत किया, आगे बढ़े। लेकिन जो SC ST OBC माइनॉरिटी के लोग हैं उनका पलायन भी नहीं हो पाता क्योंकि उनके शहर में भी कोई मदद करने के लिए नहीं है और उनकी जो रोजी रोटी का साधन है, गाय, भैंस, बकरियाँ, मुर्गियाँ, बटाई की खेती, वो सब उनका पीछे छूट जाता है। तो सबसे ज़्यादा वो प्रताड़ित होते हैं। लेकिन आप देखिए कि अभी संसद का पार्लियामेंट सेशन चल रहा है और किस तरह से अमित शाह कह रहे हैं कि इंच इंच से घुसपैठियों को भगाएंगे। दरअसल ये सब पूरा मामला जो है वो इमोशनल मामला है। अभी हाफिज़ सईद की गिरफ्तारी आपको टेलीविज़न दिखा रहा होगा, लेकिन जो बाढ़ की विभीषिका में जो बंगाल और असम के जो लोग डूबे हुए हैं, असम से चौंकाने वाली रिपोर्ट आ रही है। लोग पानी में डूबकर मरने के लिए तैयार हैं, लेकिन वो अपना घर नहीं छोड़ रहे हैं। उनको लगता है कि सरकार उन्हें कहीं बेदखल न कर दे और कहीं उन्हें भी जो नया जो इन्होंने नियम बनाया है नागरिकता वाला, उनको लगता है वो उसकी चपेट में ना आ जाए, इसलिए वो घर भी नहीं छोड़ रहे हैं। और जब बाढ़ आता है तो अपने साथ बर्बादी के तमाम सौगातें लेकर आता है। आप बाढ़ के पानी में बहेंगे, उसके बाद तमाम तरह के जहरीले जो हैं वो जानवर आते हैं। और उससे भी ज़्यादा भयानक है कि जब बाढ़ का पानी वापस निकल रहा होता है तो वो अपने साथ न जाने कितनी तरह की बीमारियां छोड़ जाता है। लेकिन उसके बाद भी जिस तरह से NHRC के नए नियम बनाए जा रहे हैं और जिस तरह से अमित शाह का बयान आ रहा है, जिस तरह से टेलीविज़न इस पर ध्यान नहीं है, तो मैं फिर कह रहा हूँ, बाढ़ की विभीषिका में सबसे ज़्यादा जो बहुजन समाज के लोग हैं वही तहीमाम होते हैं, वही मरते हैं। क्योंकि आज भी इस देश में टूटी फूटी जो झोपड़ियाँ हैं, जो कच्चे मकान हैं, वो उन्हीं के किस्मत में दरअसल ठोक दिए गए हैं, उन्हीं के किस्मत के साथ टैग कर दिए गए हैं।
और उनको कहा जाता है कि आपकी गरीबी किस्मत की वजह से उसमें सरकार कुछ नहीं कर सकती, आप कुछ नहीं कर सकते, व्यवस्था कुछ नहीं कर सकती। तो जो बाढ़ की विभीषिका है और दिल्ली में बैठे जो पत्रकार हैं, दिल्ली की जो चैनल्स हैं और संसद में बैठकर जिस बात को लेकर बहस हो रही है उसमें बड़ा कोई तारतम्य नहीं है। और मुझे नहीं पता कि कैसे उनकी ज़िंदगी कट रही होगी। मेरे में इतनी भी हिम्मत नहीं है कि मैं ग्राउंड पर जाऊं और जाके देखूं, पता करूं कि क्या हालात है। मैंने अपनी आंखों से बाढ़ देखे हैं, मैं 25 साल मैंने बिहार में गुजारा है। तो बाढ़ की जो विभीषिका होती है वो बहुत भयानक होती है। खबरें बाढ़ फ्लड खबरें तभी बनती है जब मुंबई में बाढ़ की पानी आए और मेट्रो माफ़ कीजिएगा जो लाइफ लाइन है रेलवे वो ठप हो। और दिल्ली में जब यमुना का स्तर बढ़ने लगता है तो झूठ मूठ के आपको कैमरामैन दिखाएंगे दिल्ली डूब जाएगी, जबकि ऐसा कुछ होता नहीं है। लेकिन असली जो बाढ़ की विभीषिका है वो असम में, पश्चिम बंगाल में और जो पूर्वांचल का पूरा इलाका है, चाहे वो सीतामढ़ी हो, चाहे वो मधेपुरा हो, चाहे अररिया हो, पूर्णिया हो, यहाँ तक कि मधुबनी हो, वो गोरखपुर हो, कुशीनगर हो, इन तमाम इलाकों में बाढ़ के पानी आते हैं और लोग तबाह होते हैं, बर्बाद होते हैं। तो मैं उन तमाम लोगों को सांत्वना देना चाहता हूँ। इससे ज़्यादा मैं कुछ कर नहीं सकता। लेकिन सरकारों की नैतिक जिम्मेदारी थी कि वो कोई फुल प्रूफ रोड मैप बनाए। हर साल यही कहा जाता है कि भारी बारिश हो रही है, नेपाल से पानी आता है और वो बहा के सब कुछ ले जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। उसको कंट्रोल किया जा सकता था अगर सरकार चाहती थी। लेकिन इस देश की जो सरकार है वो कांवड़ियों पर हेलीकॉप्टर से फूल बरसाए जाएंगे। मुझे नहीं पता कि जो बाढ़ में लोग फंसे हुए हैं उनके लिए बिस्कुट बरसाए जाएंगे कि नहीं। हम लोग जब बच्चे थे तो जब बाढ़ आता था, जब बाढ़ का सैलाब आता था तो हम लोग इस इंतज़ार में होते थे कि कोई तो आएगा जो बिस्किट गिराएगा, कोई तो आएगा जो चॉकलेट गिराएगा, कोई तो आएगा जो पोहा गिराएगा। पोहा जिसे वहाँ हमारे यहाँ बिहार में चिवड़ा बोलते हैं, धान का बना होता है, जिसको आप मध्य प्रदेश में पोहा बोलते हैं। तो उसके लिए इंतजार। लेकिन अब वो दौर नहीं है। अब सरकार उस तरह से भी मदद नहीं कर रही है। अभी तो कहीं से खबर नहीं आ रही है मदद की। ये ज़रूर खबर आ रही है कि सरकार जो है वो कांवड़िए पर हेलीकॉप्टर से फूल बरसाएंगे। और मैं एक बार फिर कह रहा हूँ, वो कांवड़िए सब SC ST OBC माइनॉरिटी के होंगे। जब इस देश के सवर्ण समाज लाइन लगा रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में बच्चों को दाखिला के लिए, जब इस देश का सवर्ण समाज लाइन लगा रहा है कि कैसे उसके बच्चे लंदन, अमेरिका, दिल्ली यूनिवर्सिटी, JNU में पढ़ाई करें, और बहुजन समाज के जो लोग हैं वो कांवड़ियों की लाइन में होंगे, तो आप तय कर लीजिए आपकी किस्मत कहाँ से बदलनी है। आपके बच्चे को एजुकेशन कहाँ से मिलेगा, हेल्थ कैसे ठीक होगा, उनको उनका अधिकार कहाँ मिलेगा, कांवड़ियों की लाइन में लग के या फिर स्कूल कॉलेज के लाइन में लग के। ये आपकी जिम्मेदारी है, आप ज़रूर देखिए। और हेलीकॉप्टर से जो फूल बरसाने वाले लोग जिस तरह के फैसले लेते हैं, हमें लगता है उन्हें बाढ़ पीड़ितों के लिए भी कुछ फैसले लेने चाहिए। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए। और आप सब लोगों से गुजारिश है, अगर बाढ़ पीड़ित इलाकों में भी आप लोग हमें देख रहे हैं तो ज़रूर वहाँ से वीडियो भेजिए, अपनी समस्याएं भेजिए, ताकि हम पूरे देश को, पूरी दुनिया को ये बता सकें कि यहाँ की सरकार जो है वो क्या कर रही है और लोग कैसे, खासकर बहुजन लोग कैसे तिल तिल कर मरने को मजबूर हैं। आप सब लोग का शुक्रिया। इस पर कमेंट ज़रूर कीजिए, अपनी राय ज़रूर दीजिए। और जो भी बाढ़ की विभीषिका में फंसे हुए लोग हैं, अगर संभव हो तो ज़रूर कोई वीडियो बना के हमें भेजें ताकि हम उन्हें दुनिया तक पहुंचाएं। शुक्रिया आप सब लोगों का। नेशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें। नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।